हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एडुहब ऑनलाइन क्लासेज। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा हाई कोर्ट एलडीसी के फाइनल कट ऑफ के बारे में कि आपकी फाइनल कट ऑफ कितनी रह सकती है टाइपिंग के बाद में। तो पहले मैंने आपसे बात करी थी दोस्तों कि एक वीडियो में जिसमें मैंने आपको क्लियरली कहा था कि 70% स्टूडेंट्स को टाइपिंग नहीं आती है। ठीक है, ये बात मैंने आपको क्यों कही थी, इस बात के मैंने आपको पूरा प्रूफ बताया था कि 70% स्टूडेंट ये सोच रहे थे कि रिजल्ट आने के बाद हम टाइपिंग की तैयारी करेंगे, लेकिन अब रिजल्ट जब आ चुका है तब केवल 25 दिन का समय हाई कोर्ट ने दिया है। उस 25 दिन के समय में टाइपिंग की तैयारी करना इम्पॉसिबल है। तो आपका सीधा सीधा जो है यहाँ पर कट ऑफ टूटती हुई नजर आएगी। 70% स्टूडेंट आपके कम हो चुके हैं, केवल 30% स्टूडेंट में कंपटीशन है। हाँ, ये बात जरूर है कि 30% स्टूडेंट्स आपके लिए बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैंने ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही था कि आप अपने आप को मोटिवेट रखें और जितने भी दिन बाकी है उस दिनों में टाइपिंग की अच्छे से तैयारी करके इस जॉब को हासिल करें, पहले से ही घबराए ना। ठीक है, अब मैं जो आपको बात बताने जा रहा हूं कट ऑफ के ऊपर, इस वीडियो को आप समझिएगा, देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर टाइपिंग के अंदर हमें 100 नंबर का टाइपिंग टेस्ट है, इसमें से 95 या 90 नंबर लाएंगे तभी हमारा सिलेक्शन होगा। कुछ चैनल के द्वारा भी ये बात कही जा रही है कि 85 से 90 के बीच अगर आपके टाइपिंग में नंबर आते हैं तभी आपका सिलेक्शन होगा। देखो दोस्तों, अब ये सब रूमर्स है, क्या सही और क्या गलत मैं इसके बारे में नहीं कहूँगा। कौन सा चैनल आपको सही बता रहा है, कौन सा चैनल गलत बता रहा है, मैं इसके ऊपर भी कोई कमेंट नहीं करूँगा। मैं बस आपको एक लॉजिकली चीज़ बताना चाहूँगा, उस लॉजिकली चीज़ को आप समझकर अपना क्या राय है वो मुझे इस कमेंट सेक्शन में चाहिए, जिससे मेरे को समझ में आए कि आपको मेरी बात कितनी समझ में आई है और आपका क्या ओपिनियन है, उसके अकॉर्डिंग हम कट ऑफ जज कर सकते हैं। देखो, मेरा मानना है कि अगर आपके 75 से लेकर 80 मार्क्स भी बनते हैं किसमें, टाइपिंग टेस्ट में, 75 से लेकर 80 नंबर भी आप टाइपिंग में लेके आ रहे हो। कौन से बच्चे जो कट ऑफ से भी ज़्यादा हैं, जैसे सपोज करो किसी बच्चे के 250 नंबर आए हैं, ठीक है, किसी बच्चे के 250 नंबर आए हैं तो वो तो है जो 65 नंबर 60 नंबर के अंदर भी क्वालिफाई कर जाएगा। लेकिन अगर कट ऑफ के ऊपर जो आपकी कट ऑफ रही है उस कट ऑफ से आप जो कट ऑफ पहले आई है वो 300 नंबर की है, ये कट ऑफ जो आएगी ये 100 नंबर की होगी, इन दोनों को मिलाकर 400 नंबर से आपका फाइनल कट ऑफ निकाला जाएगा। अगर आप फाइनल कट ऑफ में मेरे हिसाब से 75 से लेकर 80 नंबर जोड़ लो, 80 को मैक्सिमम मानो, क्योंकि देखो मैं आपको बताना चाहूँगा 80 नंबर को सोच के तैयारी करोगे, 75 भी आते हैं तो भी सिलेक्शन हो जाएगा। इसका एक बात बताऊं, क्योंकि आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है, एफिशिएंसी को एक्यूरेसी करने की कोशिश करो। आपकी एक्यूरेसी 90 से 95% के बीच में होनी चाहिए। एक्यूरेसी ही सबसे बड़ा गेम है इसके अंदर। ठीक है, तो टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव करो और एक्यूरेसी को इम्प्रूव करो। अगर आप 80 नंबर तक भी लाते हो, 75 से 80, तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, 100% हो जाएगा। जो भी कट ऑफ दिख रही है उसके अकॉर्डिंग अगर आपके आते हैं मार्क्स 75 से 80 तो भी आपके सिलेक्शन के पूरे चांस बन रहे हैं दोस्तों। अब मेरी बात सुनो, अभी आपके टाइपिंग में अगर आप किसी भी इंस्टीट्यूट के अंदर टाइप कर रहे हो तो आपको सबसे ज़्यादा फोकस हिंदी टाइपिंग पर करना चाहिए। हिंदी टाइपिंग में एरर भी ज़्यादा होती है और हिंदी टाइपिंग इंग्लिश टाइपिंग से थोड़ा डिफ़िकल्ट है। हिंदी टाइपिंग के ऊपर टाइम दो, फोकस करो, बहुत टाइम दो, 7-7 8-8 घंटे की टाइपिंग करने की कोशिश करो, क्योंकि अब केवल 20 दिन बचे हैं।
इन 20 दिनों के अंदर आप अच्छी प्रैक्टिस करने के बाद ही अपनी एक जॉब, अपनी एक पोजीशन हाई कोर्ट एलडीसी में फिक्स कर पाओगे। तो इसके लिए आप अपनी एक्यूरेसी को इम्प्रूव करो, क्योंकि एक्यूरेसी जितनी अच्छी आपकी रहेगी आपको उतने अच्छे मार्क्स जो है फाइनल एग्ज़ाम में मिलने वाले हैं। इंग्लिश टाइपिंग के अंदर आप ये सोचो कि अपने आप को इतना तैयार कर लो कि अच्छे से अच्छे नंबर आएँ, और हिंदी में थोड़ी वीकनेस हो सकती है और वो केवल आपकी नहीं है। हिंदी टाइपिंग जो वीक होगी वो केवल आपकी नहीं बल्कि सभी की होगी। इसलिए आपको ये सोचना है कि हिंदी के अंदर मेरे को एक्यूरेसी इम्प्रूव करनी है और इंग्लिश के अंदर टाइपिंग और एक्यूरेसी दोनों इम्प्रूव करनी है। अगर आप ये कर लेते हैं तभी आपका जो है आराम से हाई कोर्ट एलडीसी में एक सीट कंफर्म हो ही जाएगी। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।